तो फ्रेंड जो अलग सा साउंड था वो बंद हो चुका है। तो अभी फ्रेंड्स बात करते हैं खर्चे की। तो फ्रेंड जो मेरा टोटल खर्चा हुआ है वो हुआ है कुछ 400 रुपये अप्रॉक्स। जो टेंसर का प्राइस था वो 280 तक था, जैसे मैंने आपको वीडियो में बताया था। और लेबर चार्ज उन्होंने मुझे 100 रुपीज़ बताया, बट मैंने उनको 150 रुपीज़ पे कर दिया। तो इसी तरह फ्रेंड्स गाड़ियों में ऐसे छोटे छोटे प्रॉब्लम्स आते रहते हैं, जिनको टाइम पे अगर सॉर्ट आउट नहीं किया तो वो छोटे खर्चे की वजह से लंबा खर्चा भी हो सकता है। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। फिर